जेल में बंद भेड़िया दिन रात अपनी हालत पर अफसोस कर रहा था। उसे अब समझ में आ गया था कि नशे की आदत किसी को भी बर्बाद कर सकती है। एक दिन जेल के कर्नल ने उसे देखा और कहा, तुमने शराब पीकर शहर में अराजकता मचाई, लेकिन अब तुम अपना समय सुधारने में लगा सकते हो। भेड़िया सोचने लगा कि अगर उसे फिर से एक मौका मिला तो वो इस गलत रास्ते पर नहीं चलेगा। कुछ दिनों बाद पुलिस ने उसे छुड़ा दिया और उसने अपनी नशे की आदत छोड़ दी। अब वो जंगल में वापस गया, जहां उसने दूसरों को भी नशे से बचने की सलाह दी। उसने समझ लिया कि सुधार की